दोस्तों, क्या आप जानते हो, होंठ शरीर का ऐसा हिस्सा होता है जहाँ कभी भी पसीना नहीं आता है। मानव शरीर का दिल एक ऐसा हिस्सा है जो सबसे ज़्यादा काम करता है। इंसानी शरीर में जीभ सबसे ताकतवर मसल्स होती है। पृथ्वी पर जोंक ऐसा जीव है जिसके 32 दिमाग होते हैं। आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि पक्षी कभी पेशाब नहीं करते हैं। मधुमक्खियों के 5 आँखें होती है। चींटियाँ जो होती है वह कभी भी सोती नहीं है। भारत में पहली बार IAS परीक्षा 1950 में हुई थी। आपको पता है, कौवा भूटान देश का राष्ट्रीय पक्षी है।